हाय लवलीज, आज मैं बनाने वाली हूँ फ्रिज मैग्नेट। फ्रिज मैग्नेट बनाने के लिए मैंने यूज़ किया है ब्लैक क्ले फॉर फ्राई पैन, बिकॉज हम ये वाला इमोजी बनाने वाले हैं। इस तरह से मैंने राउंड शेप दिया है, देन इस पर एक और राउंड किया है। अब मैं इसका हैंडल बना रही हूँ। इस तरह से फ्राई पैन रेडी हो गया है। देन आई यूजिंग वाइट क्ले फॉर एग बनाने के लिए वैसे शेप दिया है, देन पेस्ट कर दिया है और इस तरह से येलो छोटा सा राउंड शेप इस पर लगा दिया है। देन मैंने इस पर मैग्नेट पेस्ट करी। इस तरह हमारी क्यूट सा फ्रिज मैग्नेट बन के रेडी हो गया है। इट इज़ टू क्यूट। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बाय बाय, सब्सक्राइब।